बहू डरना नहीं बिल्कुल भी, एकदम शेरनी जैसे दहाड़ के बाहर तक आवाज आनी चाहिए। जी बुआ जी। कुछ पूछना है तो पूछ लो, हिचकिचाओ मत, पूछो। ऐसे मुश्किल नहीं है, इजी है। थोड़ा थोड़ा खेला था ना बचपन में, थोड़ा थोड़ा खेला था ना बचपन में। समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? यही नहीं, अभी और सुनिए। और सुनो, बिना टिकट के गाड़ी चलने देना मत। टिकट? पहले टिकट। और बिल्कुल घबराना नहीं, ड्राइविंग सीट पे खुद भी बैठ जाना कभी कभार, ड्राइविंग सीट पे खुद भी बैठ जाना कभी कभार। समझ रहे हो? गाड़ी कितनी औसम है। प्यारी समझ गई। कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं।